वाओ, पानी बहुत ठंडा दे रहा है। मजा आ रहा है ना मिन्नी? हाँ, मजा आ रहा है। अब हैंडपंप से सारा खेत सिंचाई कर दूंगा। ओह माय गॉड! अरे हैंडपंप पानी ही नहीं दे रहा है। क्या हुआ? वाटर पंप लगाओ, ऐसे काम नहीं चलेगा। ओके ओके। हेलो। हाँ हेलो, टंकी बनाने के लिए सभी सेट लेकर आओ। वाटर पंप भी लगाना है। ओके, I'm ready.
अब मजा आएगा। अरे ओ भाई, इंजन जल्दी चालू करो, मिन्नी को मजा लेनी है। रुको जरा, सब्र करो। वाओ, पानी बहुत ठंडा दे रहा है। हाँ मिन्नी, पानी तो सच में बहुत ठंडा है, मजा आ रहा है ना मिन्नी? हाँ, मजा आ रहा है। मिन्नी मिन्नी, उधर कहाँ देख रहे हो? मिन्नी को इतना खुशी कि वो आसमान देखने लगा।